हेलो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्रणाम। और दोस्तों, आप जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी एकदम स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ। और आज है धनतेरस। सभी को धनतेरस की बहुत बहुत बधाई दोस्तों। और माँ लक्ष्मी से यही प्रार्थना करेंगे कि सबके धन में वृद्धि हो। और दोस्तों, हम लाए आज वॉशिंग मशीन। और ये देख सकते हैं, हमने देखा, थोड़ा चेक किया। और दोस्तों, ये है एलजी कंपनी की